ब्रजेश जी, आपके हाथ में बहुत ज़्यादा पन्नों की एक रिपोर्ट दिख रही, क्या है ये? विवेक, दरअसल ये वो रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि जो दवा कंपनी है, जिस फार्मास्यूटिकल्स है, जो कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट में तमिलनाडु में है, जब मध्य प्रदेश सरकार में लगातार मौतें होने लगी तो मध्य प्रदेश सरकार ने वहाँ पे एक जो कंपनी के ऑर्डर किया कि इसकी जांच के लिए तमिलनाडु के ड्रग कंट्रोलर को लिखा। तमिलनाडु के ड्रग कंट्रोलर ने इसकी जो जाँच की है, करीब 44 पन्नों की रिपोर्ट है। ये 44 पन्नों की रिपोर्ट है। 44 पन्नों की रिपोर्ट में बहुत सारे लूप होल्स शामिल किए गए। इस 44 पन्नों की रिपोर्ट में जहाँ से वो सिरप बना था, उस पूरी कंपनी की जाँच की गई। उस पूरी कंपनी की जांच करने के बाद जो 400 पॉइंट पे जो जांच की गई, विवेक, आप जान के हैरान रह जाएंगे कि इसमें अधिकतर जगहों पे जो पूरा जो कंडीशंस है बड़े क्रिटिकल पाए गए हैं कि बहुत क्रिटिकल है, बहुत मेजर है, बहुत सब कुछ चीज़ है। और सबसे बड़ी बात, जो डायएथिलीन ग्लाइकॉल, जो DEG या EG की बात की जा रही है, DEG या EG की बात की जा रही है, वो बड़े पैमाने पे इस तरीके से खरीदा गया है कि उसमें पता ही नहीं लगा, वो चोरी छिपे खरीदा गया था। ये कंपनियां चोरी छिपे खरीदी थी। और इसने जिस तरीके से, और मेरे पास एक दूसरी रिपोर्ट और है, ये मध्य प्रदेश सरकार की एक जांच रिपोर्ट है। इस मध्य प्रदेश सरकार की जांच रिपोर्ट में बताया कि वो सिरप में जो DEG होता है वो 1% होना चाहिए, विवेक। मगर इस रिपोर्ट में बताया गया कि वो DEG 1% नहीं बल्कि 48% है। अब सोचिए, दवा कैसे जहर बन जाती है। दवा कैसे जहर बन जाती है, इस रिपोर्ट से क्लियर है कि 1% DEG जो सॉल्वेंट होता है, जो एक छोटा सा लिक्विड होता है, दवा तो दवा होती है मगर उसका बेस होते दवा का, जिसके लिए DEG को यूज किया जाता है। मगर DEG को बजाय 1% या 2% यूज करने के 48% उपयोग किया। और इसी का असर है कि वो किडनी पर असर किया। बिल्कुल, इसी का असर है कि बच्चों की किडनी पर असर किया और बच्चों की किडनी फेल हुई है। बच्चों की किडनी नहीं, बच्चों को जो डिसीज आई है वो मल्टी फेलियर ऑर्गन, यानी कि उनके पूरे शरीर के सारे अंग निष्प्रभावी हो गए हैं, काम करने बंद कर गए। यही वजह है कि जो बच्चे जो नागपुर में एडमिट हैं, वो सारे बच्चे वेंटिलेटर पे हैं। आप सोचिए, छोटे से नन्हे से बच्चे जो लाइफ सपोर्टिंग एलिमेंट्स पे हैं, करीब पूरे के पूरे सारे बच्चे वेंटिलेटर पे रखे गए। क्यों? क्योंकि उनका जो दवा पीने के बाद जो मल्टी ऑर्गन फेलियर हो गया, हार्ट काम नहीं कर रहा, उनका किडनी काम नहीं कर रहा, उनके तमाम तरीके के अंगों पर बुरी तरह असर डाला है और इसकी पूरी बच्चों की मौत की गुनहगार है। ये जो रिपोर्ट है ब्रजेश जी, ये 44 पेज की रिपोर्ट वही है जो तमिलनाडु सरकार ने जारी की है या तमिलनाडु सरकार को मिली है? ये तमिलनाडु सरकार ने जारी की है और मध्य प्रदेश सरकार को भेजी थी। ये 3 तारीख को रिपोर्ट आई थी, वहां पे 3 तारीख को रिपोर्ट बनी। मध्य प्रदेश सरकार को हो सकता है उसी दिन 4 तारीख को मिल गई हो और उसके बाद से सारी कार्रवाई की गई है। मगर निश्चित ये बहुत अलार्मिंग है और बता रही है कि हम लोग दवा के नाम पे कैसे जहर पीने को मजबूर है। ये कहने को तो दवा कंपनी है मगर ये तो जहर की कंपनी बन गई और इसने हमारे मध्य प्रदेश के 18 बच्चों की जान ले ली है। और दूसरी बड़ी अलार्मिंग बात यह है कि ये जो इसका ड्रग है और राज्यों में भी सप्लाई किया गया है। ये छत्तीसगढ़ में सप्लाई किया गया है, ये राजस्थान में सप्लाई किया गया है, मध्य प्रदेश में सप्लाई किया गया है। तो भगवान ना करे कि वहां के बच्चों की भी ऐसी मौतों की खबर आए। यदि उत्तर प्रदेश में भी अलर्ट जारी किया गया है जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ में भी अलर्ट जारी किया गया है। ब्रजेश जी, आप बहुत बड़ा खुलासा कर रहे हैं, विस्तार न्यूज पर बड़ा खुलासा हो रहा है। वो 44, मैं इस रिपोर्ट को देख सकता हूं, ये 44 पन्नों की रिपोर्ट है। दर्शकों, ये वो रिपोर्ट है जो तमिलनाडु की सरकार ने जारी की है अपनी जांच करने के बाद। उसी श्री सन फार्मास्यूटिकल कंपनी के खिलाफ जो रिपोर्ट रही है वो रिपोर्ट विस्तार न्यूज पर है। ये 44 पेज की रिपोर्ट है, पढ़ने में वक्त लगेगा, लेकिन ये बता रहा है कि कैसे इस पूरे कंपनी के द्वारा यहां पर वो सामान खरीदा गया जो फैक्ट्रीज में इस्तेमाल होता है, इंडस्ट्रियल इस्तेमाल होता है। मैं अगर इसके नाम लूंगा, मैं आपको बताऊंगा। ब्रजेश जी, इस रिपोर्ट को आप रखिए, मैं आऊंगा, क्योंकि इसमें जो DIG का नाम लिया जा रहा है, जो इसमें बताया जा रहा है कि जो ग्लाइकोल है वो कितना खतरनाक है, जिसकी मात्रा 0.10% होना चाहिए। यानी कि जो आप इसको आसानी से समझिए कि दवा में जो 10 पैसे होना चाहिए वो 480 से ज्यादा उसको कर दिया गया है। रंजना भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दुर्गेश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दुर्गेश, मैं आपके पास आ रहा हूं, ये बहुत बड़ी खबर है। 44 पन्नों की रिपोर्ट विस्तार न्यूज के पास है जो तमिलनाडु सरकार ने अपनी जांच में पाया है। ये कच्चा चिट्ठा है उस कंपनी का जो बताता है कि कंपनी ने कितनी बड़ी लापरवाही की है। दुर्गेश, छिंदवाड़ा में 18 बच्चों की मौत हो गई है, ये बहुत बड़ी खबर है। दुर्गेश। बिल्कुल विवेक, और ये आंकड़ा बढ़ेगा क्योंकि 6 से 7 बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी मौत से जंग लड़ रहे हैं। कुछ नागपुर में रेफर हैं, कुछ छिंदवाड़ा में हैं। इस समय मैं मौजूद हूँ परासिया में, और परासिया में आप इस समय देख सकते हैं कि सुबह का माहौल है, लेकिन हर तरफ एक ही चर्चा है, एक ही विषय पर यहाँ पर मंथन हो रहा है। लोग दहशत में हैं कि कहीं ना कहीं परासिया में जो कुछ हुआ वो
नागवार है, क्योंकि लोग जो हैं सभी के छोटे छोटे बच्चे हैं। ये देख सकते हैं, मैं इस समय शहर में हूँ और ये देखिए मासूम बच्चों के साथ सर परासी में रहते हैं। ये जो घटनाक्रम हो रहा है, ये तो जानकारी आपको लगी गई हो, क्या कहेंगे इस बारे में? कितनी दहशत है पूरे परासिया में, क्या सोच रहे हैं परासिया? परासिया का तो माहौल ऐसा है कि अभी कोई भी डॉक्टर के पास बच्चों को लेके जाने में घबरा रहा है। बच्चों को दिखाने के लिए भी सोचना गंभीर स्थिति है। अभी की स्थिति बहुत ख़राब है। कहाँ लापरवाही मानते हैं, क्योंकि बहुत छोटा एरिया है परासिया, जो कम जनसंख्या, उसके बावजूद भी 11 से 12 बच्चे केवल परासिया के। जी जी, इसमें तो सर मेरा ये व्यक्तिगत मानना है कि जो मेडिसिन बनी है उसकी विधिवत जांच होना था। उसके बाद अब डॉक्टर ने तो लिखा है, डॉक्टर को तो इतना जानकारी नहीं है ना कि भाई किस में कितनी दवा मिलाई जाती है, क्या मिलाई जाती है। पहला बच्चा भी अगर इस प्रकार का कांड हुआ था और उसका खुलासा उसी समय हो जाता तो शायद इतने बच्चे न खत्म देखिए बहुत बड़ी बात की है भाई साहब ने, 2 छोटे बच्चे इनके साथ भी हैं, चिंता है, फिक्र है अपने बच्चों की। और भी लोग हैं। भाई साहब मैं आपसे पूछना चाहूँगा, चर्चाएं बहुत हैं यहाँ परासिया में, लेकिन दहशत का माहौल है क्या? अभी पेरेंट्सों में बहुत ज़्यादा दहशत का माहौल बना हुआ है। ये बच्चों की पहली बार है हमारे एरिया में जो ऐसा केस हुआ है, लगातार बच्चों की मौत होना, और इसमें सबसे बड़ी स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही है। जब पहली मौत हुई थी तभी पूरी जांच होनी थी और दवाई पे रोक लगानी थी, लेकिन स्वास्थ्य विभाग लगातार छुट्टियों के चलते कार्रवाई को आगे बढ़ाते रहा, जिसके कारण ये फैलते गया। ये हादसा हो गया। देखिए बहुत बड़ी बात और सही बात कह रहे हैं परासिया वासी कि अगर पहली दूसरी मौत पे ही लोग जो है जागरूक हो जाते, लोग जो समझदार हो जाते, तो शायद इतना बड़ा घटनाक्रम नहीं होता। मेरे साथ और भी लोग हैं, परासिया वासी ही हैं। भाई साहब आइए, आपके एक छोटे से कस्बे में जो है इतना बड़ा घटनाक्रम हो रहा है, चर्चाएं बहुत हो रही, किस तरीके से आप लोग भी चिंता कर रहे हैं? अब हम तो क्या है सर्विस वाले हैं, अब उतना ध्यान देते नहीं हैं, लेकिन चिंता की बात है, छोटे छोटे बच्चों के रहना चाहिए, हर चीज़ का समस्या है, हल होना चाहिए। ये लोगों देख की सकते हैं, चिंता है जो सभी परासिया लोगों के की लोग और हैं। भी लोग जब हैं, लोग ये बात इस समझ तरीके रहे से हैं, चिंतित होने वाली बात है आपके पूरे शहर में, पूरे छिंदवाड़ा के लिए तो काफ़ी दुख का विषय है। डॉक्टर पे जो कार्रवाई हो रही है वो कार्रवाई डॉक्टर पे ना होके कंपनी पे बैन लगाना चाहिए। मेरा डॉक्टर पर कार्रवाई क्यों नहीं चाहिए? तो जरा पूछिए था इनसे, डॉक्टर ने दवा लिखी। बिल्कुल बिल्कुल विवेक, देखिए सवाल ये भी उठता है कि डॉक्टर लगातार दवा लिखते गए, लगातार मौतें होती गई पिछले 1.5 से 2 महीने में, तो कहाँ शुरुआत में ही अगर लोग जागरूक हो जाते, डॉक्टर जागरूक हो जाते, कंपनी गलती थी। अगर 2-3-4 पेशेंट की जब मृत्यु हुई उसके बाद अगर डॉक्टर जाग जाता, लेकिन वहाँ डॉक्टर की पूरी गलती नहीं है। कंपनी पे बैन करना चाहिए। कार्रवाई डॉक्टर पे चल रही है, जो अब तो कार्रवाई हो गई है, कोई बात ही नहीं है, कार्रवाई वापस हो भी नहीं सकती।